हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द लर्निंग लूप ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर। आज अपन डिस्कस करने वाले हैं, पिछली क्लास में हमने सीलिंग फैन के पार्ट्सों को डिस्कस किया था। आज जो अपना अगला टॉपिक है वो है टेबल फैन के पार्ट्स। वैसे तो सीलिंग फैन और टेबल फैन में कुछ पार्ट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, कॉमन होते हैं, लेकिन कुछ पार्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं, अलग होते हैं। तो अपन उन्हीं को डिस्कस करने वाले हैं आज। तो पहला जो इसका टॉपिक हो, जो पार्ट होता है वो होता है स्टेटर। स्टेटर याद रखना, जो आपकी मोटर होती है, मोटर में मुख्यतः दो भाग आपके कॉमन, एक होते हैं स्टेटर और एक होता है आपका रोटर। तो याद रखना, जो भाग आपका क्या होता है मोटर में स्थिर रहता है, जो भाग आपका मोटर में क्या रहता है, स्थिर रहता है, उसको अपन क्या बोलते हैं, स्टेटर। और जो भाग आपका क्या होता है, घूर्णन करता है, मतलब कि घूमता है, वो भाग आपका क्या कहलाता है, रोटर। तो पहला जो पार्ट है वो आपका क्या है भैया, स्टेटर। तो स्टेटर आपका ऐसा पार्ट होता है जो कैसा रहता है, आपका स्थिर रहता है। और याद रखना, इसका प्रयोग अपन क्या करते हैं भैया, चुंबकीय क्षेत्र बनाने में। जो चुंबकीय आपका क्षेत्र है उसको बनाने में क्या करता है, स्टेटर आपकी भूमिका निभाता है। फिर अगर अपन बात करते हैं अगले पार्ट की, तो अगला पार्ट जो होता है वो क्या होता है, नॉब। नॉब जो होता है, जो एडजस्टेबल नॉब होती है, मतलब पंखे को इधर उधर रोटेट करने के लिए, मतलब किसी भी दिशा में रोटेट करने के लिए जिस भाग का प्रयोग करेंगे वो आपका क्या कहलाएगा, नॉब कहलाएगा। फिर अगर अपन तीसरे पार्ट की बात करते हैं, तो तीसरा पार्ट आपका क्या होता है, ब्लेड होता है। तो ब्लेड एक ऐसा पार्ट होता है जो क्या करता है, हवा को चारों ओर विसरित करने के लिए, मतलब कि फैलाने के लिए जिस पार्ट का अपन क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, उसको अपन क्या बोलेंगे, ब्लेड बोलेंगे। अब अपन बात करते हैं चौथा जो पार्ट होता है वो क्या होता है, आपका मोटर। तो याद रखना, जो मोटर होती है सीलिंग फैन की, जैसे यहां पर भी सिंगल फेस है ना, स्थाई कैपेसिटर क्या किया जाता है भैया, मोटर का प्रयोग किया जाता है। तो स्थाई कैपेसिटर जो मोटर होती है, इसका यहाँ पर मुख्यतः प्रयोग किया जाता है। और मोटर जो करती है वो आपकी क्या करती है भैया, जो आपकी विद्युत ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा को याद रखना, यांत्रिक ऊर्जा मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में क्या करती है, कन्वर्ट करने का क्या करती है, कार्य करती है। फिर अगर अपन बात करें इसके अगले पार्ट की, तो जो पांचवा पार्ट होता है वो क्या होता है भैया, कैपेसिटर। तो जैसे सीलिंग फैन में अपन ने देखा था कि कैपेसिटर जो करता है वो फेस को विभक्त करने का यहाँ पर कार्य कर रहा है, तो यहाँ पर भी याद रखना, जो कैपेसिटर करेगा वो फेस जो रहता है उसको क्या करता है, विभक्त मतलब कि स्प्लिट करने का क्या करता है, कार्य करता है। क्योंकि जो स्थायी कैपेसिटर आपकी मोटर होती है उसको चलाने के लिए कम से कम कितने फेस चाहिए, दो फेस। और अपनी जो अपन को जो प्राप्त होता है वो कौन सा होता है, सिंगल फेस। तो कैपेसिटर जो करता है एक फेस को दो फेस में क्या करता है, कन्वर्ट करता है। तो उसके लिए याद रखना, एक फेस को दो फेस में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पर दो वाइंडिंग रहती है। एक कौन सी होती है भैया, है ना, एक होती है आपकी कौन सी इस जो रनिंग बाइंडिंग रहती है, और एक आपकी ऑक्सिलरी बाइंडिंग रहती है। तो याद रखना, ये क्या करते हैं, फेस को स्प्लिट करने में आपकी क्या करते हैं, मदद करते हैं। फिर अगर अपन बात करें छठवीं चीज, वो क्या रहती है आपकी, बेरिंग रहती है। ये जो पार्ट रहता है, ये आपका घूमने वाला जो पार्ट रहता है, उसको शोर रहित क्या करती है, गति सुनिश्चित करने के लिए जिस भाग का अपन क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, बेरिंग। तो ये हो गए आपके टेबल फैन के पार्ट्स। अब आगे की क्लास के लिए, आगे के टॉपिक के लिए अपन अगली क्लास में मिलते हैं। अभी के लिए धन्यवाद।